अस्सलाम वालेकुम। ये जिम्स गाड़ी है। इसका मसला ये है कि ये आरपीएम इसका अप डाउन कर रहा है। मैं दिखाता हूँ आपको। आरपीएम इसका अप डाउन कर रहा है। चेक लाइट भी इसकी आ रही है। इसको क्यों स्कैनर लगाने लगा हूँ। मैं स्कैनर लगा के चेक करता हूँ कि क्या कोड दे रही है ये। जब आपने स्कैनर लगाना है तो गाड़ी बंद करके खाली स्विच लगा लेना है आपने। इग्निशन स्विच ऑन कर लेना है और फिर आपने स्कैनर लगाना है कि क्या मसला है वो चेक करना है आपने। अभी तो फ़िलहाल इंजन कंट्रोल मॉड्यूल ECM का कोड आ रहा है, जो चेकलेट आ रही है। अभी ये कंप्लीट हो जाएगा, 100 तक कंप्लीट हो जाएगा ना, तब देखेंगे क्या मसला है। अभी मैंने इसको रेज़ भी कर दिया है। ये कोड आ रहे हैं इसके और सेम मसला कर रही है, वही सेम मसला कर रही है। इंजन की लाइट इसकी चली गई थी, फिर आ गई इंजन की लाइट। अभी ये AGR का बता रहा है और ABS का इसका मसला ABS का बता रहा है, और जो इसके प्लग हैं वो चेंज होने वाले हैं वो बता रहा है। उसका जो थ्रॉटल बॉडी है वो सर्विस होगी वो बता रहा है। अभी चेक करेंगे इसको स्टेप बाय स्टेप के क्या मसले हैं। कोयल का ग्रिप उतार के चेक करते हैं काम कर रही है। कोयल काम कर रही है। गाड़ी मिसिंग कर रही है। कोयल का दूसरा ग्रिप उतारते हैं। ये दूसरा ग्रिप कोयल का उतारा है मैंने, तो सेम मसला कर रही है। यानी इसका यह सिलेंडर काम नहीं कर रहा। इसका या प्लग का मसला है या इसका कोयल का मसला है। ये तो खोलेंगे तो पता चलेगा कोयल का मसला है या प्लग का मसला है। सिलेंडर काम नहीं कर रहा इसका।